إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قال الله جل شأنه في كتابه المجيد إن الله يأمر بالعدل والإحسان وقال جل شأنه في مقام آخر وما ظلمناهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون قابل احترام حاضرین جمعہ سب سے پہلے تمام تعریفیں ہر قسم کی بڑائی کبریائی اسی اکیلے اللہ کے لیے لائق و زیبا ہے جس نے ہمیں دین اسلام جیسے عظیم دولت سے مالا مال فرمایا بعدہ درود و سلام ہو اس نبی ہدی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ پر جن پر درود و سلام اللہ کی رحمتوں کا برکتوں کا بندوں کو مستحق بنا دیتا ہے صلوات ربی و سلامہ علیہ معزز حاضرین ایک حدیث قدسی ہے جس میں نبی کریم علیہ السلام اللہ تعالیٰ سے ایک بات نقل کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ انی حرمت الظلم علی نفسی وجعلته بینکم محرما فلا تظالموا فرماتے ہیں اللہ تعالیٰ کہ میں نے اپنے آپ پر ظلم کو حرام قرار دیا ہے اللہ کسی پہ ظلم نہیں کرتا اللہ کسی پہ زیادتی نہیں کرتا وَجَعَلْتُهُ بَيْنَكُمْ مُحَرَّمًا اور میں نے تمہارے آپس میں اس ظلم کو حرام قرار دیا ہے جیسے مجھے میں نے اپنے آپ پہ ظلم کو حرام قرار دیا ویسے تم ایک دوسرے پر ظلم نہ کرو ایک دوسرے پر ظلم کرنا حرام ہے فَلَا تَظَالَمُوا تو ایک دوسرے پہ کبھی ظلم نہ کرو معزز حاضرین ظلم یہ ایک ایسی ناانصافی ہے کہ جس کے تعلق سے نبی کریم علیہ السلام نے فرمایا کہ اگر کوئی مظلوم ہو تو اس مظلوم کی بددعا اور اللہ کے درمیان کوئی آڑ نہیں ہوتی مظلوم کی بددعائیں بڑی جلد قبول ہو جاتی ہیں اور ظلم مختلف قسم کا ہے ایک وہ ظلم جو ظلم عظیم ہے کہ بندہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ کسی اور کو شریک کرے
ये सबसे बड़ा जुल्म है। इन शिर्क लज़ुल्म अज़ीम। एक और जुल्म यह है कि बंदा अपने आप पे जुल्म करे, गुनाह करके, नाफरमानियां करके, शरीयत को रद्द करके, शरी अहकाम की पाबंदी न करके, अल्लाह को नाराज करके अपने आप पे जुल्म करे कि जिसके बदले में कयामत के दिन उसके बदन को तकलीफ और अजाब सहना पड़े, ये अपने आप पर जुल्म है और ऐसा जुल्म भी हराम है। जुल्म की एक और किस्म यह है कि बंदे आपस में एक दूसरे पर जुल्म करें, एक दूसरे का हक मार लें, एक दूसरे पर दस्तदराजी करें, एक दूसरे के माल को छीनें, एक दूसरे पर इल्जाम लगाएं, एक दूसरे की कत्ल गारतगिरी के पीछे पड़ जाएं, यह भी एक किस्म का जुल्म है। जुल्म हर तरीके का क्यों ना हो, तमाम की तमाम किस्में जुल्म की हराम हैं। और इसके मुकाबले में अल्लाह ताला ने इंसाफ करने का हुक्म दिया है कि इंसाफ से काम लो, किसी का हक ना मारो, किसी के हक पर दस्तदराजी ना करो, किसी के हक को ना छीनो, किसी को बुरा भला ना कहो, बल्कि अपनी जबान से भले अल्फाज निकालो, भली बातें कहो, फायदा मंद बातें कहो। चुनांचे अल्लाह ताला ने फरमाया इन अल्लाह यामुरु बिल अदल वल इहसान। अल्लाह ताला इंसाफ करने का हुक्म देते हैं, अल्लाह ताला एहसान करने का, कामों को बेहतर अंदाज से अंजाम देने का हुक्म देते हैं। और ऐसी बहुत सी आयतें मिलेंगी, बहुत से नुसूस ऐसे मिलेंगे जिसमें अल्लाह ताला ने इंसाफ करने का हुक्म दिया। जैसे एक और आयत में अल्लाह ताला फरमाते हैं वअक्सितु इन्नल्लाह युहिब्बुल मुक्सितीन, के इंसाफ से काम लो क्योंकि अल्लाह ताला इंसाफ करने वालों को बड़ा पसंद करता है। मौजूद हाजरीन, इंसाफ सबसे पहले अपनी जात के साथ इंसाफ, अपनी शख्सियत के साथ इंसाफ कि इंसान किसी गलत तरीके से अपने आप को फायदा न पहुंचाए, क्योंकि ये इंसाफ के खिलाफ है। जो चीज आपकी अपनी ना हो, जिस फायदे के आप हकदार ना हो, उस फायदे को बगैर किसी हक के हासिल करने की कोशिश करना ये इंसाफ नहीं है। अपने फायदे की खातिर इंसाफ को छोड़ देना, खुदगर्जी का शिकार हो जाना ये इंसाफ के खिलाफ है। वमा ज़लमनाहुम वलाकिन कानू अनफुसहुम यज़लिमून। अल्लाह ताला ने फरमाया कि हमने उन पर जुल्म नहीं किया बल्कि ये अपने आप पे जुल्म किया करते थे, ये अपने साथ इंसाफ नहीं किया करते थे। तो एक मुसलमान को चाहिए कि वो अपनी जिंदगी में इंसाफ से काम ले, जो चीजें उसके लिए हलाल हों, जो हुकूक उसके अपने हों वही हासिल करे, जो हक उसका ना हो, जो चीजें उसकी ना हो उसको किसी भी तरीके से, चाहे पैसा खर्च करके, चाहे अपना स्टेटस मनवा करके, चाहे जुल्म जबरदस्ती के जरिए किसी चीज को अपने हक में कर लेना, ये इंसाफ के खिलाफ है। और अल्लाह ताला कहते हैं वह अक्सितु, इंसाफ करो क्योंकि अल्लाह ताला इंसाफ करने वालों को पसंद करता है। और नबी करीम अलैहिस्सलाम ने कयामत की निशानियों में से एक निशानी यह भी बताई, जमाने के बिगाड़ में से एक ये बिगाड़ भी अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने जिक्र किया, कहा कि असरह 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 का माना यह है कि इंसान अपने आप को दूसरों पर तरजीह दे, अपने आप पर दूसरों को तरजीह दे, अपने आप को प्रायोरिटी दे, हर एतबार से दूसरों का माल हो, अपना हक हो के ना हो, अपने फायदे को देखे, ये एक नापसंदीदा चीज है, शरीयत में एक मबगूज चीज है जो अल्लाह को पसंद नहीं है। और इसी तरीके से इंसाफ जो एक मुसलमान को अपनी जिंदगी में करना चाहिए उसकी कई शक्लें हैं, जिस शक्ल के ताल्लुक से मैं आज आपके सामने एक दो बातें रखने की कोशिश करूंगा। बड़े अफसोस के साथ आजकल हमारे अपने घराने इसका शिकार हैं, हमारे अपने घराने इसका शिकार हैं, वो ये है
कि एक ही फैमिली के मेंबर्स के दरमियान इंसाफ का ना होना, घरेलू जुल्म, घरेलू ज्यादतियां, घर में एक का दूसरे पर जुल्म करना, एक का दूसरे के हक को मार लेना, एक का दूसरे पर चढ़ दौड़ना, ये एक बड़ी आम सी बला है, ये बड़ी आम सी मुसीबत है जिससे आम तौर पर बड़े ही बड़ी तादाद में घर इसका शिकार हैं। मोहतरम हाजरीन, घर मियां बीवी से बनता है, उनकी अपनी औलाद होती है, ये आपस में इंसाफ से रहे तो घर सुकून का गुजरता है। शौहर बीवी का हक अदा करे, बीवी शौहर के हुकूक अदा करे, औलाद के हुकूक वालिदैन अदा करें, वालिदैन के हुकूक औलाद अदा करे, एक दूसरे के हुकूक का यहां पे ख्याल रखा जाए, एक दूसरे पर जुल्म ना हो, एक दूसरे के साथ इंसाफ का मामला हो, तो ऐसी सूरत में याद रखे वो घर बड़ा ही पुरसुकून घर होता है। उस घर में अल्लाह की रहमतें बरकतें बरसती है, ऐसे घर कामयाब होते हैं, ऐसे घर मुआशरे के लिए एक बेहतरीन ईंट साबित होते हैं और बेहतरीन मुआशरे की एक बड़ी बेहतरीन ये मिसाल घर बनते हैं। मोहतरम हाजरीन, अल्लाह ताला ने मर्द को कवामियत अता की, अल्लाह ताला ने मर्द को कवामियत अता की, वो अपनी बीवी पर कवाम है, अपने बच्चों पर कवाम है, उसकी जिम्मेदारी है कि उनकी गिजा का, उनके रहन सहन का, उनके लिबास का और इस किस्म की जितनी चीजें उन तमाम चीजों का वो इंतजाम करे, ये उसकी जिम्मेदारी है। नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, कफा बिल मरए इस्मन अन युज़िअ मन यकूत, कि आदमी के गुनहगार होने के लिए इतना काफी है कि जो उसके जिम्मे जिंदगी गुजार रहे हों, जो उसके हाथ के नीचे जिंदगी गुजार रहे हों, जिनकी जिम्मेदारी इसके सर पे हो, वो उनको जाय कर दे, वो उनको गिजा न दे, उनको रहन सहन न दे, उनको लिबास न दे, उनकी जिम्मेदारियों का ख्याल न करे, तो ऐसे के ताल्लुक से नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, कफा बिल मरए इस्मन अन युज़िअ मन यकूत, कि अपने मातहतों को जाय कर देना उस आदमी के गुनहगार होने के लिए काफी है। तो कवामियत अल्लाह ताला ने मर्द को अता की है, मर्द की जिम्मेदारी है कि वो इसको बेहतर तौर पर पूरे इंसाफ के साथ बगैर किसी के हक को मारे, बगैर किसी पर जुल्म किए, वो अपनी जिम्मेदारी को सही तौर पर अदा करता रहे। और इसमें तरबियत भी शामिल है, औलाद की तरबियत ये कवामियत में एक एतबार से दाखिल है कि वो अपनी जहां बीवी का, अपने बच्चों का हकदार है, वहीं पर उनकी तरबियत की जिम्मेदारी भी उस पर पड़ती है। नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि जिस किसी को अल्लाह ताला ने कोई जिम्मेदारी अता कर दी और वो अपनी मातहतों को धोखा दे करके जाए, नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि उस पर जन्नत हराम हो जाती है, जन्नत की खुशबू तक वो सूंघ नहीं पाता। अब इसके साथ उसकी बीवी, बच्चों की मां, ये तरबियत की घर की बड़ी जिम्मेदार औरत होती है, इस पर भी बड़ी जिम्मेदारियां हैं। वो अपनी घरेलू जिम्मेदारियों को संभाले, शौहर की इज्जत व माल, शौहर की आल औलाद की वो जिम्मेदार है, वो उसका बेहतर तौर पे ख्याल रखे, इंसाफ से काम ले, जुल्म ना करे, कोई हक ना मारे, किसी का हक न छीने, बल्कि हर एक के साथ इंसाफ का मामला करे। तो याद रखें, ऐसे घराने, ऐसे फैमिलीज बड़े ही कामयाब, बड़ी बाबर की जिंदगी गुजारते हैं। और मोहतरम हाजरीन, किसी भी मुआशरे में ऐसे इंसाफ पसंद घराने हों तो वो मुआशरा, वो सोसाइटी बड़ी मजबूत सोसाइटी होती है। और जहां पर मुआशरे में, घरों में जुल्म होता हो, हुकूक की पामालियां होती हो, हक तलफियां होती हो, हक एक दूसरे के मार लिए जाते हो, शौहर बीवी पे जुल्म करे, बीवी शौहर का हक मार के खा जाए, औलाद के साथ वालिदैन का सलूक सही ना हो, वालिदैन को औलाद की कोई परवाह ना हो, औलाद वालिदैन का कोई केयर ना करे, ऐसे घर बजाय इसके कि अपनी सोसाइटी को कोई फायदा पहुंचाएं, ऐसे घर उनके लिए एक नासूर बन जाते हैं, ऐसे घर मुआशरे के लिए एक बीमारी का जरिया बन जाते हैं, जहां से कि गंद दाखिल होता है, गंदगियां दाखिल होती हैं। मौसा साजरीन, ये बड़ी जिम्मेदारी है, ये बड़ी जिम्मेदारी है कि एक घराना
शरीयत की पाबंदी करते हुए, इंसाफ के तकाजों को पूरा करते हुए, जुल्म से, हक तलफियों से अपने आप को बचाते हुए जिंदगी गुजारे, वो घराना भी कामयाब है और इसी एतबार से वो मुआशरे के लिए एक बेहतरीन घराना बनता है। मज़ा हाजरीन, मैं यहां पर घरों में होने वाली एक दो गलतियों का तस्करा करूंगा। उसमें से पहली गलती ये है, कि औलाद की तरबियत की जिम्मेदारी अल्लाह ताला ने वालिदैन पर रखी है। वालिदैन की जिम्मेदारी है कि वो औलाद के साथ बेहतर सलूक करे, उनके साथ बेहतर मुआमला करे, शफीकाना सलूक करे, रहीमाना सलूक करे, उनके साथ शफकत के साथ पेश आए। ये एक औलाद के तई वालिदैन की जिम्मेदारी है। अब जिसको अल्लाह ने एक से ज्यादा औलाद नसीब कर दी हो, मसला वहां पर थोड़ा सा बिगड़ सकता है। जिसकी एक औलाद हो, वालिदैन उसको अपने दिलो जान से चाहते हैं, अपना सब कुछ उस पर कुर्बान कर देते हैं, बाज़ औकात ये लाड़ो प्यार, ये दुलाल इस हद तक आगे बढ़ जाता है कि बच्चे को सरकश बना देता है। न बच्चा दीन का रहता है, न वालिदैन का रहता है, न घर का रहता है, न खानदान का रहता है, न उम्मत मुस्लिमा के लिए मुफीद बनता है। बहुत ज्यादा लाड़ो प्यार, बहुत ज्यादा दुलाल करना बाज़ औकात ये बच्चों की बिगाड़ का बड़ा सबब बनता है और इसकी जिम्मेदारी वालिदैन पर जाती है जैसे औलाद पर भी जाती है। और जब एक से ज्यादा औलाद हो जाए, एक से ज्यादा औलाद हो, यहां पर मजीद जिम्मेदारियां आती हैं। नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम से एक रिवायत है, इमाम बुखारी रहमहुल्लाह ने सही बुखारी में रिवायत नकल की है, नुमान इब्ने बशीर रजी अल्लाह ताला अन्हु कहते हैं कि मेरे वालिद ने मुझे एक हदिया पेश किया और मेरी मां को गवाह बनाया, मेरी मां से कहा कि मैं तुम्हारे इस बेटे को यह हदिया पेश करना चाहता हूं, यह गिफ्ट देना चाहता हूं। मां ने फौरन कहा कि इस हदिये पर अल्लाह के नबी को गवाह बना लो, अल्लाह के नबी को गवाह बना लो। तो कहते हैं कि नुमान के वालिद नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम के पास पहुंचे, नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम से जिक्र किया कि मैं ये हदिया देना चाहता था, मेरी बीवी ने कहा कि आपको इस पर गवाह बनाऊं। नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने पूछा क्या इसके अलावा भी तुम्हारी कोई औलाद है? नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम के सवाल को सुनकर उन्होंने कहा कि हां, इसके अलावा भी मेरी अपनी औलाद है। नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने कहा कि इत्तकुल्लाह वअदिलू फी औलादिकुम, इत्तकुल्लाह वअदिलू फी औलादिकुम। अल्लाह के नबी ने पूछा कि तुमने इसको जो हदिया दिया है, दूसरों को भी वो हदिया दिया, है? उसने कहा कि नहीं, मैंने इसको हदिया दिया है। अल्लाह के नबी ने कहा कि डरो अल्लाह से, डरो, अपने औलाद के मामले में इंसाफ से काम लो, एदिलू फी औलादिकुम। और अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने कहा फइन्नी ला अशहदु अला जौर, मैं कभी जुल्म पर गवाह नहीं बन सकता, मौसा हाजरीन, ये हदीस हमें बताती है, ये हदीस हमें सिखाती है कि औलाद को हदिया देने में, औलाद के साथ नरमी के साथ बात करने में, औलाद के प्यार करने में, औलाद के साथ बेहतर मुआमला करने में, चाहे औलाद एक हो, चाहे औलाद एक से ज्यादा हो, तो मसला बिगड़ता है। चाहे औलाद लड़के हो कि लड़कियां हो, सबके साथ यकसा सलूक करना, यकसा प्यार करना, यकसा उनके साथ मामला करना, एक नजर से उनको देखना, एक बार से सबका ख्याल करना, यह औलाद की जिम्मेदारी, वालिदैन की जिम्मेदारी है। औलाद के तई यह वालिदैन की जिम्मेदारी है। नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने बशीर रजी अल्लाह अन्हु से यह भी सवाल पूछा था कि तुम चाहते हो कि अपने इस बच्चे को तुम हदिया दे दो, तुम्हारी और दूसरी औलाद भी है। मैं एक सवाल पूछता हूं, बताओ क्या तुम ये चाहते हो कि तुम्हारी पूरी औलाद तुम्हारे साथ बेहतर मुआमला करे, बेहतर सलूक करे, तुम्हारे साथ हुस्न सलूक करे? क्या तुम ये चाहते हो? उसने कहा कि हां ऐ अल्लाह के नबी, मैं ये चाहता हूं कि मेरी तमाम औलाद मेरे साथ बेहतर मुआमला करे। तो नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने कहा कि अगर ये चाहते हो तो ऐसी सूरत में तमाम बच्चों के साथ यकसा सलूक करो, मौसा हाजरीन, यह हदीस हमें दर्स देती है, तरबियत का एक बहुत बड़ा सबक देती है। सिर्फ हदिये की बात नहीं है,
सिर्फ हदीये की बात नहीं है, मुस्कुरा के बात करना, अच्छे अंदाज से बात करना, गलती हो जाए तो दरगुजर करना, कोई चीज लाएं तो सबको एक साथ खिलाना पिलाना, सबकी जरूरतों का ख्याल रखना, ये वालिदैन की तरबियत की एक बहुत बड़ी जिम्मेदारी है कि इसमें अगर खलल हो तो याद रखें औलाद की तरबियत में एक बहुत बड़ा खलल हो जाता है। वालिदैन औलाद के लिए जन्नत का रास्ता है, औलाद वालिदैन की बागी बन जाती है, वालिदैन की खिदमत औलाद नहीं कर पाती। सबब यह है कि इन लोगों ने पार्शलिटी से काम लिया, तरफदारी से काम लिया, इसका ख्याल रखा उसका ख्याल ना रखा, इससे प्यार किया उससे प्यार ना किया, बाप ने सिर्फ लड़कों को चाहा तो मां ने सिर्फ लड़कियों को चाहा, बाप को लड़कियां प्यारी हैं तो मां को लड़के प्यारे हैं। मौसा साजरीन, हमारे मुआशरे में बहुत सी ऐसी मिसालें हमें दिखती हैं, ऐसी बहुत सी मिसालें हमें दिखाई देती हैं कि औलाद सिर्फ मां के साथ लगी है, बाप का कोई केयर नहीं है, या सिर्फ बाप के साथ लगी है, मां का कोई एहतमाम नहीं है, मां की कोई खिदमत नहीं है, या फलां सिर्फ मां को देखता है दूसरा मां का कोई ख्याल नहीं करता। वजह दरियाफ्त करें तो ऐसे ही कोई तरबियत में खलल रहा होगा जिसकी वजह से ऐसे गलत किस्म की तरबियतें, गलत किस्म की तरबियतें होकर के घरों को बर्बाद कर देती हैं। मोहतरम हाजरीन, जो हमारे मुआशरे हमारे अपने घरों में गलतियां होती हैं कि अगर हमें कोई बच्चा लाड़ो प्यार का बड़ा ही हकदार हमें लगता है तो हम क्या करते हैं, उसकी गलतियों को दरगुजर करते हैं, उसकी गलतियों की भी तसहीह करते हैं, कहते हैं कि उसने ये किया है तो कोई ना कोई वजह होगी उसने सही किया है, और उसके मुकाबले दूसरी औलाद हो उसकी छोटी छोटी गलतियां भी बड़ी हो जाती हैं, उसके छोटे छोटे मसले बड़े हो जाते हैं, हर छोटे मसले पर डांट पड़ती है, हर छोटे मसले पर मार पड़ती है। ये तरबियत का बहुत बड़ा खलल है, ये तरबियत का बहुत बड़ा खलल है जिसके नतीजे में होगा ये कि उस उन भाइयों के दरमियान एक दुश्मनी पैदा हो जाती है, हसद पैदा हो जाता है, वो भाई आपस में एक दूसरे को नहीं चाहते, इस इंतजार में रहते हैं कि उसकी गलती को कब लाके मैं वालिदैन के पास दिखाऊं, इसकी गलती को कब लाके मैं वालिदैन के पास दिखाऊं, उसे कब मैं रंगे हाथ पकड़ूं, उसका बुरा चाहना, उससे हसद करना, उससे दुश्मनी करना, ये जाए चे जाए कि उनके दरमियान मोहब्बत हो, इन नफरतें बैठ जाती हैं, नफरतें बैठ जाती हैं। सबब यह है कि वालिदैन का अमल, बल्कि वालिदैन से थोड़ा सा ऊंचा उठकर मैं कहूं कि हमारे यहां ज्वाइंट फैमिलीज का भी बड़ा रिवाज है, वालिदैन के साथ दादा दादी या नाना नारी या नाना नानी रहती हो, उनकी अपनी पसंद होती है, उनकी अपनी पसंद का बेटा है, उनकी अपनी पसंद की बेटी है, वो उन्हीं का ख्याल करें, उसी को प्यार करें, उसी को गले लगाएं, उसी को चूमे चाटें, उसी से अपना ताल्लुक रखें, दूसरों का केयर ना करें, करें तो करें लेकिन ऐसा करें कि जाहरी तौर पर दिखाई दे कि ये इसकी तरफदारी करता है उसकी तरफदारी नहीं करता। ये घरों को बिगाड़ने वाला अमल है, ये तरबियत में एक बहुत बड़ा खलल वाला अमल है। और होगा ये कि जिसके साथ लाड़ो प्यार ना किया जाए उसकी तबीयत में सरकशी पैदा हो जाती है, उसकी तबीयत में सरकशी पैदा हो जाती है। बहुत तफसील में नहीं जा सकता, नफसियाती तौर पर जो तहकीकात करते हैं उनका यह कहना है कि उसके अंदर सरकशी इस हद तक पैदा हो जाती है कि वो दूसरों की तवज्जो अपनी तरफ करने के लिए हर किस्म की गलत सलत हरकतें शुरू कर देता है, हर किस्म की गलत सलत बातें शुरू कर देता है, बस यह है कि लोगों की तवज्जो उसकी तरफ हो, वालिदैन उसकी तरफ तवज्जो दे, और अगर इसमें नाकाम हो जाए तो वह मुकम्मल तौर पर सरकश और बागी बन के निकलता है। मुजसरीन, इसकी जड़ को पहुंच के देखें तो वालिदैन का, वालिदैन के वालिदैन का सलूक यहां कहीं ना कहीं इस तरबियत में खरलंदाज होने लगा है। और मुजसरीन, यहां पर इस बात को भी याद रखें कि जिसको बंदा ज्यादा चाहता है होता यह है कि उसके साथ हमेशा हुस्न जन, उसके साथ हमेशा हुस्न जन, उसके ताल्लुक से भला सोचना, उसके ताल्लुक से भला करना, उसके ताल्लुक से हमेशा उसके डिफेंस में आ जाना, और जिसको नहीं चाहते हो उसकी अच्छाइयों को भी गलत अंदाज से पेश करना, उसकी अच्छाइयों को नजरअंदाज कर देना, उसकी खूबियों को न देखना, ये बहुत सी गलत चीजें हैं जो हमारे घरों के अंदर तरबियत के नाम पर एक बहुत बड़ा धब्बा या बहुत बड़ा खलल बन के उभरती हैं। मोहतरम हाजरीन, इस नाइंसाफी से अपने घरों को दूर रखें, ये जुल्म है औलाद के हक में, ये जुल्म है औलाद के हक में। होगा किसी के पास अच्छे अखलाक होंगे, आप ज्यादा चाहते होंगे,
आप उसकी ज्यादा इज्जत करते होंगे, लेकिन दिख करके ना इसका ख्याल रखें। वो वाकया तो आपने सुना होगा, यूसुफ अलैहिस्सलाम के भाइयों का वाकया। إذ قالوا ليوسف وأخوه أحب إلى أبينا منا ونحن عصبة إن أبانا لفي ضلال مبين اقتلوا يوسف أو اطرحوه أرضا يخل لكم وجه أبيكم وتكونوا قوما صالحين। उन भाइयों ने कहा कि हमें लगता है कि हमारे वालिदैन को यूसुफ और उसके भाई बहुत ज्यादा पसंद हैं, इन दोनों को बहुत चाहते हैं, इन दोनों को वो बहुत चाहते हैं, अब करें ऐसा कि हम यूसुफ को कत्ल कर देंगे या उठा के कहीं दूर दराज मकाम पर फेंक देंगे, अब वालिदैन और हम रहेंगे, वालिदैन हमारा ख्याल करेंगे, हम वालिदैन के साथ रहेंगे। आगे का वाकया आपको पता है, आगे का वाकया आपको पता है कि इन्हीं भाइयों ने जाकर के यूसुफ अलैहिस्सलाम को कुएं में फेंक दिया। अल्लाह ने एक तकदीर लिखी थी, अल्लाह ने उनको नबी बनाया था, अल्लाह ने उनका मुस्तकबिल लिख रखा था, वो आगे नबी बनने वाले थे और ये भाई और माँ बाप उसको सजदा करने वाले थे। ये शरमन कबलना है, ये हमारे से पहले की शरीयत है, उसके अहकाम मुख्तलिफ है, लेकिन हमें नसीहत क्या मिलती है कि बाज़ औक़ात वालिदैन के इस ज़ाहिरी सुलूक से भाइयों में बजाय इसके कि भाईचारा पैदा हो, दुश्मनियां पैदा हो जाती हैं, हिक्द व हसद नफरत उसकी जगह ले लेती है, जिसके नतीजे में मुख्तलिफ किस्म की गलतियां होने लगती हैं। तो मुअज़्ज़ज़ हाज़िरीन, इसका खास तौर पर ख्याल रखें, औलाद की तरबियत में, औलाद की तरबियत में इसका खास तौर पर ख्याल हो कि आपका मैलान, आपका झुकाव, आपके अल्फाज, आपकी तवज्जो, आपका ख्याल किसी एक लड़के लड़की की तरफ ना हो, बल्कि आप इंसाफ से काम लें, आप इंसाफ से काम लें, इंसाफ से काम लें, इंसाफ से काम ले लें। इंसाफ ही से दुनिया कायम है, इंसाफ ही से दुनिया कायम है। अगर इंसाफ ना होता तो कभी दुनिया कायम ना होती, कभी दुनिया कायम ना होती। आसमान और जमीन के साथ इंसाफ है कि अपनी जगह पर वो ठहरे हुए हैं, और अगर ये ना होता तो ना आसमान अपनी जगह पे होता, ना जमीन अपनी जगह पे होती। मुअज़्ज़ज़ हाज़िरीन, इस तरबियत के मसले में, अपने घरेलू जिंदगियों में इस जुल्म से अपने आप को बचाने की कोशिश करें, चाहे बुजुर्ग हो चाहे नौजवान हो, वो इसका खास तौर पर ख्याल रखें कि यह अगर खलल पैदा हो जाए तो याद रखें औलाद की तरबियत पर बड़ा गहरा असर पड़ेगा। होगा ये, होगा ये कि जो आपको पसंद ना हो आप उसे ज्यादा डांटे, आप उसे ज्यादा मारें, आप उसके पर ज्यादा जुल्म करें, तो ऐसी सूरत में या तो वो सरकश और बागी निकलेगा या फिर ढीठ बन जाता है, ढीठ बन जाएगा, समझेगा कि जिल्लत ही मेरे नसीब में लिखी गई है, मुझे हमेशा मारना थूकना ही मेरे नसीब में लिखा हुआ है। अब वो हर जलील काम करने पर तैयार हो जाता है, हर बुरे काम को बर्दाश्त करने के लिए तैयार हो जाता है, और इसका सबब उसके अपने वालिदैन है। और याद रखें, अल्लाह कयामत के दिन जब हिसाब किताब लेगा तो अल्लाह ताला जर्रा बराबर भी जुल्म नहीं करता है। अगर वालिदैन की गलती है तो वालिदैन की पकड़ होगी, वालिदैन की पकड़ होगी। इब्ने मसूद रजी अल्लाह तआला गालिबन उनका एक असर है, कहते हैं कि कयामत के दिन अल्लाह ताला मर्द को ला करके, बड़ों को ला करके ठहरा देगा। अब उसकी बीवी आएगी, अपना बदला उससे लेगी, उसकी औलाद आएगी, उसका अपना बदला लेगी। तो जिनको अल्लाह ने जिम्मेदारियां अता की हैं वो पूरे पूरे एहतियात के साथ काम लें। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें अपने घरों में औलाद की सही तरबियत की तौफीक नसीब फरमाए। आमीन। अकूल कौली हादा व अस्तगफिरुल्लाह लि व लकुम व लिसाइरिल मुस्लिमीन मिन कुल्ली ज़म्बिन फस्तगफिरूह इन्नहु हुवल गफूरुर रहीम। الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد معزز حاضرين گھروں میں جو ہونے والی غلطیاں ہیں حق تلفیاں ہیں یا ظلم ہیں اس کی ایک شکل ساس اور بہو کے مسائل ہیں सास और बहू का मसला ये बड़ा हमारे अपने हिंदुस्तान में बड़ा तफसीली मसला है। मैं उस पर तफसील से बात नहीं करूँगा, लेकिन उसी से मिलते जुलते एक मसले पर मैं कुछ रोशनी डालना चाहता हूँ, क्योंकि हमारे अपने माशरे में कुछ रस्म और रिवाज बन चुके हैं, कुछ आदतें जड़ पकड़ चुकी हैं। उनमें से एक आदत की तरफ मैं आपकी तंबीह करना चाहता हूँ, वो ये है कि जब हमारी अपनी बेटी हम ब्याह कर दे दें, किसी दूसरे घर चली जाए, हमारे अपने बेटे हों, उनकी अपनी बीवियां हों,
तो जो बहुएं कहलाती हैं वो घरों में रहें, बेटियां अपनी माओं से अपने वालिदैन से मिलने के लिए घरों को आएं। तो हमारे अपने मुआशरे में कुछ ऐसा रिवाज है कि बेटियों को पूरा सुकून दिया जाता है, आराम दिया जाता है, अगरचे के इसके नतीजे में बहुओं पर जुल्म की हद तक काम क्यों ना पड़ जाए, अगरचे के इस मसले में बहुओं पर जुल्म की हद तक काम क्यों ना पड़ जाए, उनकी ताकत से बढ़कर भी काम क्यों ना पड़ जाए, न मां जाकर के बहू का साथ दे, न बेटी को जाकर के बहू का साथ देने दे, बल्कि पूरी जिम्मेदारियां बहू अकेले पर डाल दे कि वही पूरा काम करे, वही पूरी जिम्मेदारियां अदा करे। और जैसा कि आप सब लोग जानते हैं कि औरतों की तबीयतें या इंसान की तबीयतें हमेशा एक जैसी नहीं होती, बदलती रहती हैं, कभी तबीयत बेहतर तो कभी तबीयत में कोई खराबी रहती है, कभी कुछ जहनी मशगूलियतें मसरूफियतें आ जाती हैं, कभी वो जहनी तौर पर बड़ी आजाद और बड़े ही अच्छे अंदाज में होती हैं। इन सब का ख्याल किए बगैर बहुओं पर मुकम्मल जिम्मेदारी डाल देना, बेटी आकर के एक दिन घर पे रहे, दो दिन घर पे रहे, तीन दिन घर पे रहे, ठीक है मेहमान नवाजी हो जाती है, मेहमान का अपना हक होता है, आकर के हफ्तों महीनों रह जाए, हफ्तों महीनों इसी अंदाज से गुजार ले, वो आकर के ना खुद बहू की मदद करे, अपने भाई की बीवी की ना खुद मदद करे, ना मां आकर के अपनी बहू की मदद करे, बल्कि अकेली उस पर जुल्म होने दिया जाए, उस पर पूरी जिम्मेदारियां अदा कर दी जाए। ये भी एक अजीब किस्म का रिवाज है जो हमारे मुआशरे में जड़ पकड़ चुका है, हमारे मुआशरे में जड़ पकड़ चुका है। इसमें औरतों का ज्यादा रोल है, औरतों की ज्यादा जिम्मेदारी है, मर्द आम तौर पर इससे परे रहते हैं, मर्दों को बाहर की जिम्मेदारियां होती हैं, लेकिन औरतों का इसमें ज्यादा रोल होता है कि अपनी बेटी के लिए बहू पर जैसा भी हो जाए उसे बर्दाश्त करना है, उसे लेकर के चलना है। ये इस्लाम नहीं सिखाता। हाँ, मेहमान की मेहमान नवाजी करनी चाहिए, मेहमान तीन दिन तक होता है, एक दिन मेहमान, दूसरे दिन मेहमान, तीसरे दिन मेहमान, अब उसके बाद वो घर का एक फर्द बन जाए, आकर के महीनों के लिए रह जाए। तो नबी करीम अलैहिस्सलाम की उस तालीम को देखें, जिस तालीम में नबी करीम अलैहिस्सलाम ने खादिमों से मुताल्लिक कहा, जर खरीद गुलामों लौंडियों के ताल्लुक से कहा कि जिसको आपने अपने पैसों से खरीद करके काम पे रखा हो, जो आपका गुलाम और लौंडी हो, उसके ताल्लुक से कहा कि अगर उनको कोई काम दो तो इतना काम दो जो उनकी अपनी ताकत में हो, इतना काम दो, वो तुम्हारे भाई हैं, वो तुम्हारी बहनें हैं, इतना काम दो जो उनकी अपनी ताकत में हो, और अगर कभी काम बढ़ के आ जाए, गुलामों लौंडियों को काम देने की जरूरत हो, काम बढ़ के आ जाए, तो खुद उतर के उनकी मदद करो, खुद उतर के उनकी मदद करो। यह जर खरीद गुलामों लौंडियों के ताल्लुक से हुक्म है, चेजाए के घर की बहुओं के ताल्लुक से ऐसे किया जाए। और बाज घरों में मामला उल्टा भी होता है, बहुएं आराम से रहती हैं, बेटियों को पूरी जिम्मेदारियां अदा करनी पड़ती हैं, बेटियों को पूरी खिदमतें करनी पड़ती हैं। देखिए, इस्लाम दरमियानी राह चाहता है, इस्लाम दरमियानी रास्ता देखता है, न इन पर जुल्म हो न उन पर जुल्म हो, मिलजुल करके घर को चलाया जाए, मिलजुल करके घर की जिम्मेदारियां अदा की जाएं, ये इस्लाम हुक्म देता है। वरना याद रखें, अगर सिर्फ बहुओं पर जिम्मेदारियां आ जाएं, बेटियां बस बैठ के पैर पे पैर रख के खाएं, ये इस्लाम की तालीम नहीं है, ये इस्लाम की तालीम नहीं है। मुअज्जज़ हाज़रीन, इसका खास तौर पर ख्याल रखें, अपने घर की माओं बहनों को बात पहुंचाएं कि ये इस्लामी तरीका नहीं है। हाँ, मेहमान की मेहमान नवाजी जरूरी है, लेकिन हद से आगे बढ़कर के, ताकत से बढ़ के उन पर बोझ डालना, ये इस्लाम नहीं चाहता, ये इस्लाम नहीं चाहता, इसका हुक्म इस्लाम नहीं देता है। बल्कि इसके बरक्स इस्लाम तालीम देता है कि अगर किसी पर उसकी ताकत से बढ़ के काम आ जाए तो उसकी आगे चढ़ करके मदद की मदद करनी चाहिए। बल्कि बाज घरों का यहां तक रिवाज है, बड़े अफसोस के साथ, कि जब बेटी आ जाए, बेटी बैठ के खाने लगे, बेटी और मां बैठ के खाने लगे, तो बहू को साथ नहीं खाना चाहिए। यह हिंदुआना रस्म रिवाज है, यह इस्लाम की तालीम नहीं है। बल्कि इस्लाम तो यह कहता है कि अगर आपका गुलाम कुछ खाना पका के आपको ला करके दे, बिठाओ अपने साथ खिलाओ उसे, गुलाम को अपने साथ बिठाओ खिलाओ उसे, और अगर नहीं खिला सकते, डर हो के खाना कम है, कम पड़ेगा, दो तीन लुकमे तो दे दो। अब इसके बजाय अपनी बहू के साथ ऐसे मामला, या अपनी बेटियों के साथ ऐसे मामला कि मां और बेटियां बैठ के खाएं, बहू बैठे नहीं, या फिर मां और बहुएं बैठ के खाएं, बेटियां बैठी रहे,
मजस हाजरीन, ये अपने रिवाज को बदलने की कोशिश करें, अपने आदात व अतवार को बदलने की कोशिश करें। ये ऐसे घरेलू जुल्म है, ये ऐसे घरेलू हक तलफियां हैं जिसकी वजह से घरों से बरकतें उठ जाती हैं, घरों में नहुसतें आने लगती हैं। और जहां पर बहुओं पर जुल्म हो, वहां की बहू और उसके शौहर के दरमियान ताल्लुकात बहुत अच्छे नहीं रहते, बहुत अच्छे नहीं रहते। और जब ताल्लुकात में खराबी हो तो इसका असर पूरे घर पे पड़ता है, बच्चों पे पड़ता है, बच्चों की तरबियत पे पड़ता है। इसका खास तौर पर मैं कहूंगा कि हमारी माओ बहनों को ख्याल रखना चाहिए, बुजुर्ग औरतों को ख्याल रखना चाहिए कि इस किस्म के जुल्म घरों में ना होने पाए, इस किस्म के जुल्म घरों में ना होने पाए। मुअज्जज हाजरीन, इसका खास तौर पर ख्याल रखें। हर कोई जिम्मेदार है, हर कोई जिम्मेदार है। जैसे मर्द जिम्मेदार है, वैसे औरतें भी जिम्मेदार होती हैं। औरतों की अपनी जिम्मेदारियां होती हैं, हर एक को उसकी जिम्मेदारी का अल्लाह के यहां जाकर के जवाब देना पड़ेगा। अल्लाह के यहां जवाब तैयार करे, जुल्म ना करे, हक तलफियां ना करे, और किसी पर कोई ज्यादती ना करे, किसी का हक ना माने, हर एक के साथ बेहतर मामला करें। और इस दुनिया में सबसे मुश्किल काम यह है, सबसे मुश्किल काम यह है कि बंदा जिहाद भी कर लेगा, नमाज भी पढ़ लेगा, हज भी कर लेगा, लेकिन सबसे मुश्किल काम यह है कि हर हकदार को उसका हक दे दे, हर हकदार को उसका हक दे, हर एक के साथ वैसा मामला करे जैसा मामला करने का हक है। ये एक बहुत बड़ी जिम्मेदारी, बड़ी ही मुश्किल जिम्मेदारी है, और बड़े ही कामयाब लोग हैं जो इस जिम्मेदारी को अच्छे तौर पे अदा कर सकते हैं। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हमारे घरों में अमन सुकून नसीब फरमाए, हमारे घरों को हर किस्म के जुल्म और ज्यादतियों से महफूज रखे, हमारे घरों की अल्लाह ताला हिफाजत फरमाए, अल्लाह ताला शैतानी चालों से हमारे घरों को महफूज रखे, हमारे बड़ों हमारे छोटों की लफ्जिशों को अल्लाह ताला दरगुजर फरमाए। अल्लाह ताला हमें जब तक जिंदा रखे एक इस्लामी सोच वाला, एक इस्लामी सोच वाला घराना जन्म देने, एक घराना गुजारने के अल्लाह हमें तौफीक नसीब फरमाए। अल्लाह ताला हर गैर इस्लामी रस्म व रिवाज से, हर गैर इस्लामी रस्म व रिवाज से हमारी हमारे घरों की हिफाजत फरमाए। आमीन। रब्बना ला तुआखिज़ना इन नसीना वख्तअना, रब्बना वला तहमिल अलैना इसरन कमा हमलतहु अल्लज़ीना मिन क़ब्लिना, रब्बना वला तुहम्मिलना मा ला ताक़ता लना बिह, वाफ़ु अन्ना वाग़फिर लना वारहमना, अंत मौलाना फ़ंसुरना अलल क़ौमिल काफ़िरीन। سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين।